एक बार ना कंप्यूटर रीस्टार्ट करके जब आएगा तो आपने क्या करना है, जहाँ पे लाइब्रेरी पड़ी है जो आप खोलते हो, इसको राइट क्लिक किया, शो पैकेज कंटेंट आएगा, ये दबाना, ऐसे आ जाएगा। इसमें ये वाली 2 फाइलें नजर आएंगी, ये डिलीट कर देना, मूव टू ट्रैश, ठीक है। फिर एक नीचे ये वाली फाइल आएगी, ये वाली भी डिलीट कर देना, ठीक है। ये डिलीट करने के बाद एक ये वाली फाइल है करंट वर्जन फ्लेक्सो लाइब्रेरी, नीचे वाली मत कर देना, ये वाली, ये नहीं करना, ये वाली कर देना, राइट क्लिक करके मूव टू ट्रैश, ठीक है। फिर अपना डोंगल से काले वाले से एफसीपी खोलो और कर दो, हो जाएगा।